बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज ही हम लाए हैं ट्राईपॉड 330A। तो ये इसके ऊपर इसकी कुछ क्वालिटीज़ लिखी हुई हैं, तो मैंने सोचा कि आप दोस्तों को चेक करवा दें। अब हम यूट्यूब को जो है बाकायदा सीरीज़ ले रहे हैं और इस पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। पहले हमने माइक लिया था, वो है भाई M1 का, और आज जो है ये ट्राईपॉड आ गया है। तो उसका बहुत मसला है, एक हाथ के साथ खोलना है और एक हाथ के साथ मोबाइल को पकड़ना है। ये इसका मोबाइल होल्डर ये पहले ही गिर गया, तो मैं भी खोल के दिखाता हूँ आपको। ये जी मैंने डब्बे से निकाल लिया। तो मार्केट में काफ़ी सारे अवेलेबल थे ट्राईपॉड्स, लेकिन बहुत हल्के थे, तो मुझे ये जो है उनमें थोड़ा भारी लगा। हालांकि 800-1000 रुपये का भी मिल रहा था, लेकिन ये 1700 रुपये का आया है। तो अब ये होल्डर जो है इसके अंदर फिट करना है, लेकिन ये भी दो हाथों का काम है। एक हाथ से लॉक पकड़ कर रखना पड़ेगा और एक हाथ से वो फिट करना पड़ेगा। तो मुझे वीडियो दोबारा रोकनी पड़ेगी और फिर मैं इसको लगा के आपको दिखाता हूँ। ये जी फिट हो गया। यहाँ से ये ऊपर नीचे करने के लिए है, लेकिन चूँकि ये एलुमिनियम का और ज़्यादा वज़न नहीं है तो ये बार बार हिल रहा है। तो अभी मैं इसको फुल खोल के आपको दिखाता हूँ। ये तकरीबन 5.5 फुट जो है इसकी लंबाई बन जाती है और बहुत पायदार चीज़ बनी हुई है। तो मैंने एक ऑर्डर किया था दराज पीके पे, लेकिन वो हमारे जो तलागंग में इधर हैं लेपर्ड कुरियर सर्विस वाले, उन्होंने भी गलती की है और दूसरे दिन उन्होंने वापस भेज दिया। 10 तारीख को पैकेज इधर पहुंचा और 11 को उन्होंने वापस कर दिया कि जी बंदा लेने के लिए नहीं आया। तो मैं आज लेने गया तो वो मेरे पैसे भी उधर लटक गए और वो भी जो है उन्होंने वापस भिजवा दिया कि हमारे पास चीज़ रखने के लिए जगह नहीं है। तो बहरहाल मर्ज़ी है उनकी। तो फिर ये मार्केट से लिया है, तो इसको आप देख लें। यहाँ से ये 1.5 फुट मज़ीद जो है ऊपर हो सकता है। ये हैंडल लगा हुआ है, इसको इस पर लेवल भी लगा हुआ है इसके ऊपर, और इसके 3 स्टेप हैं खुलने वाले, और बहुत अच्छी चीज़ बनी हुई है। तो इंशाल्लाह आइंदा जो वीडियो आएगी वो इसके साथ बनाएंगे। तो बहुत शुक्रिया, आज के लिए इतना ही था। अल्लाह हाफ़िज़।